कॉलोनी में ओपन छोड़ने के बाद बर्ड्स का रिएक्शन क्या? जी हाँ दोस्तों, आज जैसे ही हम रात में छत में कॉलोनी में आए, अभी आपने देखा होगा 2-3 दिन पहले हमने बर्ड्स को केज में से बाहर निकाल कर कॉलोनी में छोड़ दिया था, जिससे कि अब हम उनसे कॉलोनी ब्रीडिंग ले पाएँ। चारों तरफ मटकी भी टंगी हुई हैं दोस्तों, और जैसे ही हमने ताला खोल के अंदर जैसे ही घुसते हैं कॉलोनी के, तो आप देख सकते हैं पूरे बर्ड बाहर ही बैठे हुए हैं। तो फटाफट से हमने गेट को बंद कर दिया, जिससे कि बर्ड हमारे बाहर ना निकल जाएँ। उसके बाद आप देख सकते हैं गाइज़, ये मटकी वगैरह भी पकड़ रहे हैं, मटकियों पर बैठ रहे हैं। अभी अंडे तो नहीं दिए होंगे, क्योंकि बहुत जल्दी ही अभी हम यहाँ पर चेकिंग करने आ गए 1 से 2 दिन के अंदर, तो 7 से 8 दिन के अंदर इनके अंडे भी आ जाएंगे। कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और बाकी हमारे बर्ड जो है दोस्तों, देख सकते हैं कितने ज़्यादा खुश हैं कॉलोनी में रहने के बाद, उड़ रहे हैं चारों तरफ। और अब इनको देने वाले हैं विमरल, जो कि हमारे बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा खास रहेगा मल्टीविटामिन के लिए।